हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग गए आशा करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे। तो गैस यहाँ पर तमिल देख के समझता हूँ कि इस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास Redmi का Note 11 Pro डिवाइस है? जी गैस, अगर आपके पास भी Redmi का Note 11 Pro डिवाइस, लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है, कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं इस फोन को 100% फिक्स कराऊँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन बिल्कुल लेके आते रहते हैं। अगर आपका कोई सवाल है कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट कर पे देने की कोशिश करता हूँ। गाइस यहाँ पर सवाल आपका रीजन कुछ भी हो सकता है कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर में साउंड आना कम हो चुका है। हालांकि आपके डिवाइस में अपडेट आना बंद हो चुके हैं काफ़ी टाइम से ही, बट आपका सवाल हो सकता है, किसी भाई का सवाल है हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी पड़ गई जिसकी वजह से साउंड कम आ रहा है, हमारे स्पीकर का साउंड ऑटोमेटिक रुक गया है, हमारे स्पीकर में हमारा मोबाइल पानी में गिर चुका था, हमारे स्पीकर में पानी चला गया है, कैसे निकालें। स्पीकर के रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, आपको इस वीडियो को एंड तक वॉच करना है। मैं यहाँ पर आपको लेके चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर आपको टिप्स एंड सेटिंग बताऊंगा, सब सेटिंग आपको फॉलो करनी है, आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% है, फिक्स हो जाएगा। चलिए गए यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर। सबसे पहली बात तो आपको करना क्या है, सेटिंग पे जाना है एंड सेटिंग आने का सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एडिशनल सेटिंग का, इस पर आपको क्लिक करना है। आपको जाना है एसवीडी पे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन, तीन ऑप्शन दिखाई देगा, चार, जनरल, विजन, हेयरिंग, फिजिकल, ऊपर साइड। यहाँ पर तीसरे नंबर पर क्लिक करना है हेयरिंग वाले पे। जैसे आप हेयरिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। सबसे पहली बात तो ऑडियो बैलेंस आपको चेक कर लेना, लेफ्ट की साइड दिखा रहा है कि राइट की साइड दिखा रहा है। अगर ये लेफ्ट या राइट दिखा रहा है तो आपको इसे बीच बीच में कर देना है। सबसे पहली बात प्रॉपर तरीके से आपके स्पीकर में साउंड आने लगेगा। अगर आपको लगता है पहले से ही डिफॉल्ट पे लगा हुआ बीचों बीच में फिर भी साउंड कम आ रहा है, तो आपको लेफ्ट या राइट करने के बाद दोबारा से इसे बीचों बीच में लगा देना, एक बार हिला देना आके, ठीक है, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। देन आपको आना बैक। जैसे बैक आओगे अब एक गूगल पे जाना किसी भी ब्राउजर पे आपको, और वहाँ पर आपको सर्च करना क्लियर स्पीकर, ठीक है। जैसे आप क्लियर स्पीकर सर्च करोगे आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर, फर्स्ट नंबर पर, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने एक नया इंटरफेस आएगा, आपको इसे ऊपर करना है। एक चीज़ बता दूं, यहाँ पर आपको ऐड वगैरह दिखाई दे सकते हैं क्योंकि वेबसाइट बिल्कुल फ्री है, आपको कोई भी पैसा या चार्ज नहीं देना, ठीक है। आपको ये बटन सा दिखाई दे रहा है, वाटर सा निकलता है पानी सा, देखो ऐड आ रहे हैं, तो ऐड पर ध्यान नहीं देना, इस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है। आपको इस वाटर पर क्लिक करना है और काफ़ी लाउडली साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी आपको स्पीकर में निकाल कर फेंक देगा। चलिए हम क्लिक करते हैं। तो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे काफ़ी लाउड साउंड होता है, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह सब कुछ निकाल कर फेंक देता है, आपका स्पीकर पूरी तरह से क्लीन एंड साफ हो जाता है, सारी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। एंड पता नहीं मुझे आपको आवाज़ आई होगी या नहीं आई होगी, क्योंकि देख सकते हो मेरे डिवाइस में माइक लगा हुआ है, इस चीज़ का ध्यान रखें। एंड ऊपर साइड आपको दिखाई दे रहा होगा, तो मुझे साउंड नहीं आया, अब मैं एडिटिंग करूँगा तभी मुझे मालूम पड़ेगा। तो आप इस सेटिंग को फॉलो करोगे, आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% है, फिक्स हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू सो मच आज की वीडियो में बस इतना ही।